वायरल संक्रमण, सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से बचने के लिए आज हम बनाते हैं सुपर हेल्थफुल हर्बल ड्रिंक, या इसे आप इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक भी कह सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए 4 कप जितना पानी। इस पानी को मैंने उबालने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 10-12 जितने तुलसी के पत्ते, 3 लौंग, 5 ब्लैक पेपरकॉर्न, 2 ग्रीन इलायची जिसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया है, 1 सिनेमन का टुकड़ा और 1 चम्मच जितना ग्रेट किया हुआ जिंजर। ग्रीन इलायची की जगह पे आप 1 बड़ी इलायची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सिनेमन की जगह पे आप तेज पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ड्रिंक को थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए हम 1/4 कप जितनी मिश्री ऐड करेंगे। याद रखें, हमें यहाँ पे मिश्री का ही इस्तेमाल करना है, चीनी का इस्तेमाल नहीं करना है। अब सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर देते हैं। अब इस ड्रिंक को हमें 20 से 30 मिनट तक उबालना है। जब तक ये 4 कप जितना पानी हमारा आधा नहीं हो जाता, यानी कि 2 कप जितना नहीं हो जाता, तब तक हमें इसे उबालना है। थोड़ी थोड़ी देर में इसे मिक्स करते रहिए और लो मीडियम फ्लेम पे इसे उबालते रहिए। 30 मिनट के बाद आप देख सकते हो पानी हमारा आधा हो चुका है। तो अब गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। अब बारी है इसे सर्व करने की। तो बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से बचने के लिए रोज़ाना इस हर्बल ड्रिंक का आप सेवन कर सकते हैं। और मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।